चला दी सोशल मीडिया पे वीडियोस बनाते हैं। ऐसा क्या देख रहा भाई, चल वीडियोस बनाते हैं। इधर भाई तुझे बोल रहा हूँ यार, काम बहुत हो गया, चल आजा वीडियोस बनाया। चल भाई चल आजा आजा आजा। अच्छा यार, एक चीज के बारे में पूछना था, ये जो फ्रंट के व्हील होते हैं इसमें से नॉइस के इश्यूज आ रहे होते हैं, इसके क्या मसले हैं? आपके फ्रंट व्हील से नॉइज की इशू बहुत चीज़ों से रिलेटेड हो सकती हैं। आपके ब्रेक पिन्स हो सकती हैं, आपके ब्रेक कैलिपर हो सकते हैं, आपके ब्रेक पैड्स हो सकते हैं, आपके एक्सल की नोशल जॉइंट्स हो सकती हैं, बाल जॉइंट्स हो सकती हैं।